Good morning, viewers. I am Gagan Nagpal from Shri Balaji Action Medical Institute, Paschim Vihar. Today, I am again back with another topic for you with the very stalwart people of our city, and they are exceptionally marvelous in their own stream. Viewers, today we are going to discuss about the most common gland problem, thyroid nodule. And today we are with me is Dr. Saket Kant and Dr. Vivek Agarwal. This is the very first time the whole endocrinological faculty is with us, and we are going to discuss and make you aware about many things about the thyroid gland. Before coming on to the live, I was discussing with the sir, and I was surprised that our country's 30% population is suffering from the thyroid nodule problem. And in 30%, the maximum is from the age of above 50 years of age. And let's welcome today Dr. Saket Kant and Dr. Vivek Agarwal. I will just brief you about these two stalwarts, though they do not require any introduction. But for you, Dr. Saket is having more than 12 years of experience in treating thyroid, diabetes, and endocrine problem. He is an alumni of the UCMS and post-graduation from the Banaras Hindu University. Similarly, Dr. Vivek Agarwal, he is having over 2 decades of experience in the endocrine surgery. He is very skilled in endocrine and breast surgery with a rich surgical experience of more than 2 decades. He is known for his fine surgical skills with latest minimal invasive techniques. Dr. Vivek is also an alumni from the PGIM Postgraduate Institute of Medical Sciences, Lucknow. So let's welcome Dr. Vivek and Dr. Saket and ask as many questions as I am going to ask today. So sir, welcome to our this program and make us aware about this thyroid gland, sir. Thank you, Gagan. Thank you very much. Thank you. Sir, thank you, sir. You have taken the time for our this show. Today, our first question is, sir, with Dr. Saket, sir. What is the thyroid gland, sir? As we all know, thyroid gland is a very important endocrine gland. Now, this gland is going to produce a lot of hormones, especially T3 and T4. And these hormones, jo aapke dono hormone T3 and T4 thyroid gland se produce hote hain, that is a small gland in the neck itself. It is very important for growth and development. Bachcho mein badhne ke liye, unki growth ke liye bahut important hai. Metabolism of energy or heart and bone function ke liye, it is very important, the hormones. So these hormones have a role to play in all parts of the body. Aisa koi bhi organ nahi hai aapki body mein jinmein thyroid hormone ka effect na ho. To agar aapke thyroid hormone zyada bane ya kam banenge ya unme koi nodule ban jayega aapke thyroid gland mein, that will have an effect on your health that has to be taken care of. Oh sir, so thyroid is, sir, it is a most important gland for the body, sir. Here I would like to add one thing. People mistake this name thyroid with a disease. So thyroid koi bimari nahi hai. Thyroid ek gland ka hai. Aur usme either there can be some hormonal problems or there can be a structural problem. So wo diseases hain. Thyroid per se is a gland which produces certain hormones, as Dr. Saket was telling, which are essential and they run almost every cell of our body. Oh, so sir, thyroid is also as important as our probably eyes are. Definitely. Because जिस आँखें आपको हर चीज़ दिखाती हैं, तो gland, ये thyroid gland है, ये आपके body के जितने भी hormones हैं, उन सब को sir control भी करता है और उनको healthy भी रखता है. ये body के हर cell को ज़रूरत है इसकी, इस hormone की. Almost head to toe, every cell is being driven and controlled and manipulated by this hormone. So, iski kami ya adhiktam matra mein hone se, sabhi organs mein problems, changes aa sakte hain. Oh, thank you, sir. Main apne viewers ko ek bar dobara batana chahta hoon ki hamare saath medical endocrinology mein Dr. Saket hain aur surgical endocrinology mein
हमारे साथ डॉक्टर विवेक अग्रवाल हैं। तो व्यूअर्स, आप अपने क्वेश्चंस आज जितने हैं पूछ सकते हैं, क्योंकि ऐसा कॉम्बिनेशन बहुत रेयरली आपको मिलेगा। तो सर आज हमारे पास कई क्वेश्चंस भी आने शुरू हो गए हैं हमसे। सर डॉक्टर विवेक से सर एक पूछ रहे हैं कि सर व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सर गॉइटर एंड नोड्यूल। सर ये तो मुझे भी नहीं पता सर, गॉइटर और नोड्यूल क्या होते हैं, तो हमें एक चीज बताएं सर। तो जैसा अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि थायराइड ग्लैंड में दो प्रकार से ब्रॉडली प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, एक हार्मोनल और एक स्ट्रक्चरल। स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम यानी कि थायराइड ग्लैंड का साइज बढ़ना या उसमें कोई गांठे बन जानी, तो इन सब को हम सर्जिकल डिसऑर्डर्स की कैटेगरी में डाल सकते हैं। और जब ये ग्लैंड पूरी तरह बड़ी हो जाती है या इसके कई हिस्से बढ़ जाते हैं या बहुत सारी गांठें बन जाती हैं, इन सभी एनलार्जमेंट ऑफ ग्लैंड का एक कॉमन टर्म हम गॉइटर बोलते हैं। ये एक सिंपल टर्म है टू से कि भाई हमारा थायराइड ग्लैंड का साइज बढ़ गया है। इसमें यदि एक गांठ पड़ जाए तो हम उसको थायराइड नोड्यूल का नाम देते हैं, अगर बहुत सारी गांठें पड़ जाएं तो मल्टी नोड्यूलर गॉइटर, और अगर बिना गांठ के केवल साइज बढ़ जाए तो हम उसको डिफ्यूज गॉइटर, इस तरह से संबोधित करते हैं। तो ये अलग अलग नाम दिए गए हैं टू क्लैरिफाई कि किस प्रकार का बदलाव ग्लैंड में आया है। ओके तो सर, यानी जब वो जब यही गांठें मल्टीपल रूप में आ जाती हैं तो इनको गॉइटर का नाम दिया जाता है बेसिकली। हाँ, ऐसा समझ सकते हैं, जब बहुत सारी गांठें हुई तो मल्टी नोड्यूलर गॉइटर, जब साइज बिना गांठ के बहुत सारा बढ़ गया तो सिंपल गॉइटर या डिफ्यूज गॉइटर बोल सकते हैं। मतलब ये केवल सारी चीजें जो थायराइड ग्लैंड के आकार और विकार में जो चेंजेस हैं उनका बेसिकली एक सिंप्लीफाइड नेम है गॉइटर। सर डॉक्टर साकेत से हम सर क्वेश्चन ये पूछना चाहेंगे कि सर जो थायराइड होता है वो गले में होता है, क्या सर हम इसे गले में देख के भी सर कुछ आप बता सकते हैं कि गले में किस तरफ है, या ये जानने के लिए सर जरूरी रहता है क्या पब्लिक के लिए कि कहाँ ये रहता है थायराइड? आपके गले में आगे की तरफ में थायराइड ग्लैंड आपको मिलेगा। काफी लोग को अगर थोड़ा सा भी एनलार्जमेंट होता है तो आप उसको देख सकते हैं। इट इज अ बटरफ्लाई शेप्ड ग्लैंड यहाँ पर आपका होता है। तो जैसे डॉक्टर विवेक बता रहे थे आपको, अगर उसी शेप में एनलार्जमेंट होती है, बटरफ्लाई शेप में ही थायराइड ग्लैंड बड़ा हो जाएगा, तो उसको हम लोग गॉइटर बोलेंगे। उस वो अपनी शेप मेंटेन कर रहा है और लेकिन साइज बढ़ गया है उसका। लेकिन अगर वो अपनी शेप मेंटेन नहीं कर रहा, एक कहीं गांठ बन गई है, तो उसको हम लोग नोड्यूलर गॉइटर बोलेंगे। और अगर उसकी शेप खराब हो गई है और बहुत सारे नोड्यूल बन गए, उसको हम मल्टी नोड्यूलर गॉइटर बोलेंगे। तो गॉइटर जो आपका होगा वो कभी कभार नॉर्मल भी होता है, जैसे 12-14 साल के बच्चों में जब उनको प्यूबर्टी आ रही है तब भी आपका गॉइटर का साइज थोड़ा बढ़ सकता है। प्रेगनेंसी में थोड़ा आपका साइज थायराइड ग्लैंड का बढ़ सकता है, आपको दिखना शुरू हो सकता है जो नॉर्मली विजिबल नहीं होता। वो नॉर्मल है क्योंकि एक बेसिकली आप ऐसे सोचें कि ये आपका थायराइड हार्मोन की फैक्ट्री है। अगर आपकी फैक्ट्री की हार्मोन की डिमांड बढ़ जाती है, जैसे प्यूबर्टी के टाइम पे या प्रेगनेंसी के टाइम में, तो फैक्ट्री बड़ी हो जाएगी आपकी। और लेकिन उसमें कोई डिजीज नहीं है, बस फैक्ट्री का साइज बढ़ गया है और वो हार्मोन ज्यादा बना रही है क्योंकि आपको जरूरत ज्यादा है, तो उसमें उस वजह से हो सकता है। और दूसरा, अगर एंटीबॉडीज हैं आपके बॉडी में जिससे थायराइड ग्लैंड का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तो नॉर्मल वाला थायराइड ग्लैंड, जो नॉर्मल एरिया है थायराइड ग्लैंड का, वो भी बढ़ सकता है और वो भी गॉइटर ही कहलाएगा। ओके सर, मिस्टर रमन है हमारे साथ पानीपत से। सर वो हमसे पूछ रहे हैं कि सर थायराइड नोड्यूल को जांचने के लिए कोई सिम्टम्स भी हैं सर, कोई सिम्टम्स होते हैं क्या इसके लिए? ज्यादातर लोग आज जो हमारे पास आते हैं और डॉक्टर विवेक के पास भी आते होंगे, वो कॉस्मेटिक रीजन से आते हैं। वो बोलेंगे कि हमें पहले गांठ नहीं दिखाई देती थी, आजकल गांठ दिखाई दे रही है। दूसरे लोग कंप्लेन कर देंगे या फिर खुद ही देख के उन्होंने अब मिरर में देखा और उनको नोड्यूल मिल गया। ज्यादातर लोग तो ऐसे ही आएंगे आपके पास। अगर कुछ परेशानियां हैं, जैसे अगर आपके उस गांठ में पेन हो रहा है, खाने में तकलीफ हो रही है, सांस लेने में तकलीफ है, या आपकी और कई गांठें आ गई हैं, या कोई आवाज में बदलाव है, तो वो डेंजर साइंस हैं जिसमें आपको जल्दी से जल्दी अपने डॉक्टर के पास पहुंचना है। कॉस्मेटिक वाले भी आपको जल्दी से जल्दी दिखा लेने चाहिए ताकि हम लोग कोई उसमें कैंसरस ग्रोथ तो नहीं है उसको रूल आउट कर पाए।
ऑल्दो थायराइड नोड्यूल में कैंसर का रिस्क 10% के करीब ही होता है, तो 10 में से 9 आपके कैंसर नहीं होंगे, लेकिन हर 100 में से 10 कैंसर होंगे, और जितना जल्दी आप उनको पकड़ लेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। तो अगर आप कॉस्मेटिकली भी देखते हैं कि आपकी एक गांठ बनने शुरू हो गई है जो बहुत तेजी से बढ़ रही है, दर्द है, सांस लेने में, खाने में तकलीफ है, आवाज में बदलाव है, या आपको और भी गांठें कहीं मिल जाती हैं, तो आपको जल्दी से जल्दी अपने डॉक्टर के पास पहुंचना है। ओके okay. तो सर जब आपके सर गले में सर ये सिम्टम्स दिखने लगे कि आपकी आवाज में बदलाव हो, आपको सांस लेने में तकलीफ हो, इसमें कुछ गांठें दिख रही हो, तो आपको अपने एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए। एम आई अच्छा, करेक्ट सर? बिल्कुल बिल्कुल ये बिल्कुल ठीक है। और ये तो आपके डेंजर साइंस हो गए, नोड्यूल दिखते ही आपको एक बार मिलना चाहिए ताकि हम लोग पता कर पाए, और इससे पहले कि ये सिम्टम डेंजरस सिम्टम आ पाए हम उनको रोक पाए। सर, मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगा डॉक्टर विवेक से कि ये सर सिम्टम्स यानी व्हाट कॉजेज ए थायराइड नोड्यूल सर? इसकी कोई डेफिनेट रीजन तो नहीं है कि क्यों किसी में थायराइड नोड्यूल बनता है, बट विद एजिंग प्रोबेबिलिटी हर इंसान में बनती जाती है, डिपेंडिंग ऑन कि उनके सेल्स कितने जेनेटिकली प्रिडिस्पोज्ड हैं इस तरह की गांठ बनने के लिए। इसके अलावा हार्मोन की फ्लक्चुएशन, आयोडीन की कमी, इस तरह की कुछ चीजें भी इसके साथ एसोसिएटेड हैं गांठ बनने की कारण बताए जाते हैं। और कुछ केसेस में यदि कैंसरस चेंजेस आ गए हैं सेल्स में तो वो धीरे धीरे ग्रो करके गांठ का रूप ले लेते हैं। वो भी उनके भी क्या कारण है, क्यों बनते हैं, अभी मेडिकल साइंस को बहुत क्लियर नहीं है, बट जेनेटिक रीजंस आर डेफिनेटली उसके साथ एसोसिएट किए गए हैं, और बहुत सारे जीन्स का हमें पता भी चला है। लेकिन अभी भी बहुत सारे फैक्ट्स अभी क्लियर नहीं है कि किसको बनेगा, या हम क्या एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं या किस चीज़ से हम उसको की रोकथाम कर सकते हैं। बट डेफिनेटली एक प्रीडिस्पोजिशन होती है ग्लैंड्स की, उनके सेल्स की, कि भाई इस इंसान में बनेगा, इसमें नहीं बनेगा। और कुछ गोइट्रोजेनिक फूड्स भी बताए गए हैं, जैसे सोया, शलगम, ये सब आजकल तो इनको मिथ ही माना जाता है क्योंकि इतनी अधिक मात्रा में तो कोई खाता भी नहीं है। बट स्टिल अगर जिसको टेंडेंसी है तो शायद ये इस तरह के खान पान भी उसमें कंट्रीब्यूट कर सकता है। ओ सर, जैसा अभी हम जब हमारा प्रोग्राम शुरू होना था हम बात कर रहे थे कि ये जो डिजीज है आजकल मोर देन 25% ऑफ द इंडियन पॉपुलेशन इट इज नाउ अपीयरिंग। तो सर क्या ऐसा भी कुछ है कि ये एक रीजन स्पेसिफिक भी है डॉक्टर साकेत? जैसे अभी डॉक्टर विवेक बता रहे थे कि आयोडीन डेफिशिएंसी इज वन ऑफ द कॉजेस, दिल्ली में तो नहीं है आयोडीन डेफिशिएंसी क्योंकि वी हैव फोर्टिफिकेशन इन ऑयल्स, ब्रेड्स, सॉल्ट, बट सब हिमालयन बेल्ट में अ वेरी कॉमन कॉज ऑफ गोइटर इज आयोडीन डेफिशिएंसी। हमारे एरिया में दिल्ली में नोड्यूल का कॉज जैसे काफी सारी म्यूटेशंस हैं जिनके कारण नोड्यूल डेवलप हो सकते हैं। रेडिएशन एक्सपोजर इज अ इम्पोर्टेंट कॉज, बचपन में जिनको रेडिएशन एक्सपोजर हुआ किसी भी कारण से उनको नोड्यूल के चांसेस ज्यादा हैं। फैमिलीज में भी इट रन्स बिकॉज जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन है, तो अलग अलग जगह पे जियोग्राफिकल एरियाज में इट डिफर्स। आयोडीन डेफिशिएंसी में बी अ वेरी कॉमन कॉज इन द सब हिमालयन बेल्ट, बट इन दिल्ली इट इज नॉट अ वेरी कॉमन कॉज ऑफ गोइटर एंड नोड्यूल्स। तो व्यूअर्स, जो हमारे व्यूअर्स रूरल एरियाज में हैं उनको डेफिनेटली इन चीजों का ध्यान रखना है कि वो आयोडीन की मात्रा जो कि बहुत इजीली अवेलेबल होती है उसको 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 कम ना करें, उसको नेग्लेक्ट नहीं करें। और जो व्यूअर्स हमारे अर्बन एरियाज में देख रहे हैं वो भी जो है जरा सा भी कोई गले के में कोई परिवर्तन देखें तो हमारे एंडोक्रिनोलॉजिस्ट या अपने पास के एंडोक्रिनोलॉजिस्ट को जरूर संपर्क करें। सर यही एक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है आई थिंक सर। सर हमसे एक डॉक्टर रंजन है जो कि पूछ रहे हैं कि सर व्हाट इज ए मल्टी नोड्यूल थायराइड एंड मल्टी नोड्यूल गोइटर। तो सर ये क्वेश्चन जरा हटके है और पब्लिक के लिए भी और शायद उनकी अपनी स्टडीज के लिए भी है।
ये डॉक्टर साहब, आई थिंक वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस डिस्कस। इशू अ कपल ऑफ मिनट्स बैक। मल्टी नोड्यूलर, द नेम सजेस्ट, मल्टी मीन्स बहुत सारे, नोड्यूल्स मतलब गांठें। तो जिस ग्लैंड में बहुत सारी गांठें बन जाती हैं उसको हम साइंटिफिकली मल्टी नोड्यूलर गोइटर बोल देते हैं। मल्टीपल यानी कि बहुत नोड्यूल गांठें, गोइटर यानी कि गांठों की वजह से थायराइड ग्लैंड का बढ़ जाना। तो इट्स आई थिंक वेरी सिंपल, इसमें कोई बहुत कंफ्यूजन नहीं है। और यदि एक ही नोड्यूल होता है तो सॉलिटरी बोल देते हैं हम उसको, सॉलिटरी थायराइड नोड्यूल। बिल्कुल सर, ये रिपीट हो गया है हमारे साथ, और लेकिन ये बार बार बताने से सर लोगों को पता भी चल रहा है बिल्कुल चीजों का, और जो हमारे साथ अभी जुड़े हैं उनको भी पता चल रहा है। सर आइडली सर, व्हेन शुड एनी पर्सन सी एन एंडोक्रिनोलॉजिस्ट और एंडोक्राइन सर्जन, क्योंकि आज आप दोनों हैं, तो सर ये मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आई थिंक दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम पब्लिक अवेयरनेस पॉइंट ऑफ व्यू। तो जैसा हमने शुरू में बेस बनाया या डिस्कस किया कि थायराइड ग्लैंड्स में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, तो यदि हम उनको दोबारा समझें तो थायराइड में या तो हार्मोनल प्रॉब्लम्स आ सकती हैं या स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स। तो इंसान को जब इनमें से किसी भी प्रकार की समस्या लगे तो उन्हें अपने कंसर्न डॉक्टर को दिखाना है। हार्मोनल प्रॉब्लम्स यानी कि थायराइड हार्मोन की कमी की वजह से आने वाले प्रॉब्लम्स, हार्मोन के एक्सेस के आने वाले प्रॉब्लम्स। इसी तरह से स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स, जब गले में कोई गांठ दिखे, कोई स्वेलिंग दिखे, दर्द हो, आवाज में कोई भारीपन आए, खांसी में गांठ के साथ जैसे खांसी में या बलगम में खून आ जाए, या बहुत ज्यादा पेन सडन ऑनसेट हो और जिसके साथ में एक गांठ भी बन जाए, या सांस में कुछ घुटन महसूस हो किसी पर्टिकुलर पोस्चर में या डेली बेसिस पे, या एयर हंगर की फीलिंग हो कि आपको लग रहा है कि मुझे हमेशा हमेशा घुटा घुटा सा महसूस होता है, तो इस तरह की तो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स को एड्रेस करती हैं। हार्मोनल प्रॉब्लम्स के लिए आई वुड रिक्वेस्ट डॉक्टर साकेत टू एड्रेस कि क्या हाइपो हाइपर थायराइड के पेशेंट्स को सिम्टम्स होते हैं और उन्हें ऐसी सूरत में मेडिकल एंडोक्रिनोलॉजिस्ट से किस स्टेज पे मिलना है। आपके जो थायराइड ग्लैंड में हार्मोन जो बन रहे हैं वो T4 आपका ज़्यादा बनता है और T3 में कन्वर्ट होके वो सारे काम करेगा। अगर आपका हार्मोन कम बनता है उसको हम हाइपोथायरॉयडिज्म, हाइपो मतलब कम और थायरॉयडिज्म मतलब हार्मोन कम बन रहा है। अगर ज़्यादा बनता है उसको हम थायरोटॉक्सिकोसिस या हाइपर थायरॉयडिज्म बोलते हैं, जिसमें हाइपर का मतलब है कि ज़्यादा बनना, क्योंकि आपको पहले बताया कि ये हार्मोन आपके हर अंग पे काम करेगा, ब्रेन, हार्ट, मसल, बोन, किसी और हर ऑर्गन पे ये अपने हॉर्मोन्स काम करते हैं। तो हाइपोथायरॉयडिज्म इज मोर कॉमन, 90% ऑफ थायराइड डिसऑर्डर्स जिनका हॉर्मोन कम बन रहा है, ज्यादा बन रहा है, उनमें 90% में कम बनेगा और 10% में ही ज्यादा बनता है। जिन लोग में कम हॉर्मोन बनता है उनका अगर हेड टू टो देखा जाए तो उनके बाल रूखे हो जाते हैं, बाल झड़ जाएंगे, उनकी स्किन ड्राई हो जाएगी, उनके नाखून बहुत धीरे धीरे ग्रो करेंगे। पहले वो नोटिस करते थे कि 1 महीने में उनको नाखून काटने पड़ते थे, अब 3-4 महीने में नाखून काटने पड़ रहे हैं। उनको ठंड ज्यादा लगेगी, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगी, उनको सांस ज्यादा फूलेगा, दूसरे लोगों के मुकाबले उनको ठंड ज्यादा लगेगी। अगर फैमिली मेंबर्स एक ही कमरे में बैठे हैं तो एक ही टेम्परेचर पे, अगर गर्मी है एसी में उनको ज्यादा ठंड लगेगी, और सर्दियों में दूसरे लोगों के मुकाबले उनको ठंड ज्यादा लगेगी। दूसरा, उनको थकान बड़ी जल्दी होगी, उनको मसल में और अपने बोन में काफी पेन हो सकता है, और एनलार्जमेंट ऑफ द थायराइड ग्लैंड हो सकता है। ये सारे सिम्टम्स हाइपोथायरॉयडिज्म के हैं। इसमें आपको फैमिली हिस्ट्री भी मिल सकती है कि आपके मदर के या सिस्टर के सिस्टर को भी हाइपोथायरॉयडिज्म है। उसके उल्टी तरफ है जहां पर हार्मोन ज्यादा बन रहा है, बालों में वही असर वापस आने शुरू होंगे, बाल पतले हो जाएंगे, बाल गिर सकते हैं, स्किन ज्यादा स्मूथ हो जाती है। अगर आपको आपका हार्मोन ज्यादा बन रहा है, चेहरा लाल रहेगा, दिल की धड़कन बहुत तेज हो जाएगी, नाखून ज्यादा तेजी से ग्रो करेंगे, दिल की धड़कन तेज होगी तो आपको बार बार पैल्पिटेशन होगी, आपका सांस फूलेगा, बार बार आपको वॉशरूम जाना पड़ेगा स्टूल पास करने के लिए, और आपको गर्मी ज्यादा लगेगी, और अगर आप अपना हाथ देखेंगे या अपनी पलके देखेंगे तो उनमें ट्रेमर आ सकता है। और अगर आपको हाइपरथायरॉयडिज्म है उसमें एक स्पेसिफिक चीज बोलते हैं हम लोग, ग्रेव्स डिजीज, यहाँ से हार्मोन ज्यादा बन रहा है तो आपकी आंख भी बाहर की तरफ आ सकती है,
काफी लोग जो आपको काफी समय बाद देख रहे हैं इस बीमारी के साथ, वो बताएंगे कि आपकी आंखें बड़ी हो गई हैं या आंख आपकी बाहर की तरफ प्रोट्रूड कर रही है। तो आपको दोनों ही कंडीशंस में आके मेडिकल एंडोक्रिनोलॉजिस्ट को दिखाना पड़ेगा। अगर आपको हाइपोथायरायडिज्म, हम आपको मेडिकेशन देके नॉर्मल की तरफ लेके जाएंगे, और अगर आपको हाइपरथायरायडिज्म है, हार्मोन ज्यादा बन रहा है, तो आपको दवाइयां देके आपका हार्मोन का सिंथेसिस कम करेंगे। कॉज पता करना भी जरूरी रहेगा उसके अंदर, जिसके लिए हम लोग एडिशनल टेस्ट कर सकते हैं। कभी कभार एक नोड्यूल भी हो सकता है कि बस एक गांठ है जो हार्मोन ज्यादा बना रही है, उसका भी हम लोग इलाज दवाई के अलावा रेडियो एक्टिव आयोडीन से करते हैं, जो प्रॉब्ली हम लोग बाद में एक बार डिस्कस करेंगे। ओ सर, ये तो बहुत ही आपने पूरे अच्छे से हमें बताया है कि क्या हाइपो और क्या हाइपरथायरायडिज्म होता है। सर, हाउ इट इज बीन डायग्नोज सर, हाउ द थायरॉयड नोड्यूल डायग्नोज्ड? वेल, थायराइड नोड्यूल का डायग्नोसिस बनाने के लिए दो तीन चीजें हैं। सबसे पहले तो पेशेंट खुद बताएगा कि उसको गले में आगे निचले हिस्से में कुछ चेंजेस नजर आ रहे हैं। इन चेंजेस के साथ जब वो अपने डॉक्टर को संपर्क करता है तो हम लोग उस ग्लैंड को थोड़ा डिटेल में एग्जामिन करके देखते हैं कि क्या वाकई उसका साइज बढ़ा हुआ है, और यदि कोई गांठ गले के अगले हिस्से में तो क्या वो वाकई थायराइड ग्लैंड से आ रही है या कोई और कारण तो नहीं है। फिर उसके बाद हम उसकी इमेजिंग करवाते हैं, यानी कि टेस्ट करवाते हैं ये देखने के लिए कि जो हमने क्लिनिकली ऑब्जर्व किया क्या वो वाकई ठीक है, जिसके लिए कॉमनेस्ट जो इमेजिंग मोडेलिटी है वो है अल्ट्रासाउंड। बहुत ही सिंपल है, कभी कभी तो ये बेड साइड भी की जा सकती है या क्लिनिक में ओपीडी बेसिस पे की जा सकती है, और कभी कभी इसके लिए ये स्पेशलाइज्ड डायग्नोस्टिक सेंटर्स हैं वहाँ पे भी करवाई जा सकती है। इट्स हार्डली 10-15 मिनट का टेस्ट है, इसमें कोई सुई नहीं चुभती, कोई सैंपल नहीं देना होता, तो एक साधारण मशीन से आप देखते हैं कि थायराइड ग्लैंड में कोई गांठें हैं कि नहीं है। उसके बाद यदि हमें उसमें कोई गांठ मिलती है तो फिर ये देखने के लिए कि वो गांठ साधारण है या वो गांठ कोई कैंसरस है, उसके अलग टेस्ट होते हैं जिसको हम सुई की जांच या FNAC बोलते हैं। और कभी कभी अल्ट्रासाउंड के अलावा हमें एक्सटेंडेड इमेजिंग टेस्ट करवाने पड़ते हैं, जैसे न्यूक्लियर स्कैन या CT स्कैन, डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। यदि हम कैंसर सस्पेक्ट कर रहे हैं तो CT स्कैन कभी कभी करवाते हैं देखने के लिए कि वो ग्लैंड कितनी बड़ी हुई है, इसके अलावा इधर उधर आसपास में फैली तो नहीं है। और न्यूक्लियर स्कैन तब करवाते हैं जब कुछ उसमें हार्मोनल डिस्टरबेंस हमें मिलती हैं। यदि गांठ के साथ कोई क्लिनिकली हमें लगता है हाइपो या हाइपर के वो है सिचुएशन भी है या उस तरह के सिम्टम्स हैं, तो फिर हम लोग थायराइड हार्मोन्स भी करवाते हैं, और उन हार्मोन्स के साथ हम अपने मेडिकल एंडोक्रिनोलॉजिस्ट कलीग्स की एक मीटिंग रखते हैं। फिर डिसाइड करते हैं कि ये गांठ में से हार्मोन ज्यादा बन रहे हैं कि बाकी ग्लैंड ज्यादा फंक्शन कर रही है, और ग्लैंड और गांठ का ऑपरेशन के साथ साथ हमें हार्मोन्स कैसे कंट्रोल करने हैं। तो देन इट्स अ टीम वर्क ये डिसाइड करने के लिए कि इनको क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं और उनको किस सीक्वेंस में एड्रेस करना है। ओके सर, ये हमने आपसे भी जाना कि इसको डायग्नोज कैसे किया जाता है। मैं सर डॉक्टर साकेत से और डॉक्टर विवेक से सर ये भी रिक्वेस्ट करूंगी सर, हमें बताएं कि सर हाउ आर थायरॉयड नोड्यूल ट्रीटेड सर, इसका क्या ट्रीटमेंट है और क्या हम कैसे करते हैं? वेल, थायराइड नोड्यूल्स के ट्रीटमेंट में जैसे अभी हमने डिस्कस किया, सबसे पहले तो उसका डायग्नोसिस है जो हमने अभी डिटेल में बिल्कुल सर, डिस्कस किया क्या क्या टेस्ट हैं। एक बार हमें ये पता चल जाए कि ये नोड्यूल वाकई थायराइड से आ रहा है, बहुत बड़ा साइज है, छोटा साइज है, साधारण है कि कैंसरस है, सांस की नली को दबा तो नहीं रहा, और क्या ये बहुत बढ़ के आगे चेस्ट कैविटी में या छाती में अंदर नीचे तो नहीं चला गया है। ये सारे एस्पेक्ट्स हम टेस्ट से जानते हैं, और फिर डिपेंडिंग ऑन क्या नतीजे आए हैं उसका इलाज डिसाइड होता है। कुछ केसेस में यदि बहुत छोटा छोटी सी गांठ है, साधारण गांठ है, कोई हार्मोनल प्रॉब्लम्स नहीं है, तो हम उनको फ्रीक्वेंट इंटरवल पे ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं। यदि गांठ बड़ी है लेकिन साधारण है, नॉन कैंसरस है, तो उस गांठ को निकाला जा सकता है।
थायराइड की अगर एक हिस्से में है तो एक हाफ थायराइड का निकालते हैं, यदि बहुत सारी गांठें दोनों हिस्सों में है तो कभी कभी पूरा थायराइड ग्लैंड भी निकालना पड़ता है, और यदि ये थायराइड कैंसरस की गांठें हैं तो फिर हमें पूरा थायराइड तो निकालना ही है, उसके अलावा कुछ लिम्फ नोड्स बोलते हैं हम, जिनमें जो कि थायराइड के अगल बगल में कुछ नोड्स होते हैं जिनमें कैंसर थायराइड से आगे बढ़ने की संभावना होती है, कभी कभी उनमें भी वो सेल्स आ जाते हैं, तो उनको भी साथ के साथ ऑपरेट करके निकाला जाता है। तो ये ब्रॉडली हम ट्रीटमेंट लाइन डिस्कस कर सकते हैं, फिर जो हमारे पास उनकी डिटेल्ड रिपोर्ट्स आती हैं फर्दर, उसके बेस पे कभी कभी एडजुवेंट ट्रीटमेंट देना होता है। यदि किसी ने पूरी थायराइड ग्लैंड निकाली है नॉन कैंसरस रीजंस की वजह से, तो उसके बाद डॉक्टर साकेत यूजुअली उनको हार्मोनल थेरेपी पे डालते हैं और फिर वो फ्रीक्वेंट इंटरवल पे उनको मॉनिटर करते हैं। उसके बारे में तो डॉक्टर साकेत ही आपको बेहतर जानकारी देंगे। यदि वो कैंसरस गांठ निकलती है तो फिर हम उसको एडजुवेंट ट्रीटमेंट यानी कि एडिशनल ट्रीटमेंट देते हैं, विच वी कैन फर्दर डिस्कस डाउन द लाइन। मैं सर डॉक्टर साकेत के भी इस पर व्यूज लेना चाहूंगा कि कि मेडिकली सर इसे कैसे ट्रीट करते हैं हम लोग। मेडिकली आपको पहले तो मैं आपको बता रहा था कि अगर आपको कोई नोड्यूल मिलता है या गोइटर मिलता है, थायराइड आपका ग्लैंड बड़ा है या कोई गांठ मिलती है आपको, तो आप हार्मोन का टेस्ट और अल्ट्रासाउंड एफएनएसी जैसे डॉक्टर विवेक ने डिस्कस किया वो करवाएंगे। हार्मोन के टेस्ट में अगर आपका हार्मोन कम बन रहा है और उससे भी आपका थायराइड ग्लैंड एनलार्ज हो सकता है तो हम दवाई दे के उसको कम भी कर सकते हैं। अगर आप बाहर से हार्मोन देना शुरू करें जो कि बहुत ही सिंपल ट्रीटमेंट है, तो उससे आपके अगर ग्वाइटर है उसका साइज कम हो जाएगा, क्योंकि जितना टीएसएच आपके रिपोर्ट में ज्यादा आया उतना ही ग्लैंड बड़ा हो जाएगा। अगर हार्मोन ज्यादा बन रहा है तो फिर हम लोग अपना एक स्कैन करा के देखते हैं कि आपका थायराइड ग्लैंड पूरा ही ज्यादा काम कर रहा है कि उसका कोई स्पेसिफिक हिस्सा है जो ज्यादा काम कर रहा है और बाकी हिस्सा काम नहीं कर रहा, क्योंकि जब एक हिस्सा ज्यादा काम करता है तो बाकी हिस्सा अभी थोड़े दिन के लिए शांत हो जाएगा। उन दोनों के ट्रीटमेंट में भी फर्क है, उसमें हम लोग मेडिकल थेरेपी भी दे सकते हैं जिससे हार्मोन का सिंथेसिस कम हो जाए, या आपको रेडियो एक्टिव आयोडीन थेरेपी भी दे सकते हैं जिससे आपका जो एरिया ज्यादा फंक्शन कर रहा है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए और उसके बाद आप हाइपोथायराइड हो जाएंगे जो समवट इजियर टू मैनेज है। तो आपका मैनेजमेंट, मेडिकल मैनेजमेंट विल डिपेंड ऑन कि आपको हार्मोन नॉर्मल है जिसमें हम फॉलोअप करेंगे। यूजुअली अगर आपके और कोई डेंजरस सिम्टम नहीं है, हार्मोन कम बन रहा है तो हम हार्मोन देंगे आपको, और अगर हार्मोन ज्यादा बन रहा है उसका कॉज पता करेंगे कि एक नोड्यूल है जो ज्यादा काम कर रहा है कि पूरा थायराइड ग्लैंड ज्यादा काम कर रहा है, और म्यूचुअल डिस्कशन के साथ वी कैन आइदर गो ऑन विद मेडिकल थेरेपी दवाइयां, या हम लोग आपको रेडियो एक्टिव आयोडीन दे सकते हैं जो कि उसका परमानेंट टाइप का इलाज हो जाएगा। सर मेरे ख्याल से सर अभी हमसे एक व्यूअर ने से क्वेश्चन पूछा है, मिस्टर रवीन ने। सर आई थिंक उसका जवाब आपने दिया है, लेकिन कुछ अगर बचा है तो वो भी हम उनको एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। ही इज आस्किंग कि सर अगर थायराइड नोड्यूल जो है वो नॉन कैंसेरियस आ गया है हमारी एफएनए बायोप्सी में, तो हमें क्या करना चाहिए, तो उसका क्या ट्रीटमेंट ऑप्शन है? उसके लिए फॉलोअप तो करना बहुत जरूरी है, और आपको डेंजरस साइंस मैंने और डॉक्टर विवेक ने दोनों ने बताए। फॉर द इंटरेस्ट मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ उनको। अगर आपको लगता है कि गांठ है, आपने एफएनएसी या सुई की जांच करा ली, नॉन कैंसरस निकल के आई, हम लोग पहला तो इंसिस्ट करते हैं कि आपने जब भी सुई की जांच करानी है वो अल्ट्रासाउंड गाइडेड करानी है। तो आपका सुई की जांच बड़े नोड्यूल से नहीं होगी, क्योंकि आप रियलाइज करेंगे कि जो पेशेंट हमारे पास एक गांठ लेके आते हैं, हम जब उनका अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो उसमें मल्टीपल गांठें निकलती हैं। तो एफएनएसी सबसे बड़ी गांठ से जरूरी नहीं कि उससे कराएं हम लोग, जिसमें अल्ट्रासाउंड में सस्पिशन है हम लोग को, हम लोग उससे कराते हैं अपना एफएनएसी। अल्ट्रासाउंड में कुछ फीचर्स होते हैं जिसमें हमें लगता है कि उस गांठ में कैंसर होने का शुबा ज्यादा है। अगर नॉन कैंसरस है तो आपको ध्यान रखना है कि अगर वो गांठ अचानक से बढ़नी शुरू हो, उस गांठ में पेन होना शुरू हो, आपके गले में और गांठें यहाँ पे या फिर गले में और गांठें
आपको फील होने शुरू हो, आवाज में बदलाव हो, खाने में तकलीफ होने शुरू हो, निगलने में परेशानी या सांस लेने में परेशानी हो, या आपका वजन एकदम से कम होना शुरू हो, तो आपको जल्दी से जल्दी वापस डॉक्टर के पास पहुंचना है। आपका अल्ट्रासाउंड और FNAC दोबारा कराया जा सकता है। काफी लोगों में CT MRI में किसी और कारण से किया हुआ नोड्यूल मिल जाता है, उसका हम लोग फिर भी अल्ट्रासाउंड कराते हैं, क्योंकि अल्ट्रासाउंड इज अ बेटर इमेजिंग मोडालिटी देन CT MRI फॉर थायराइड नोड्यूल्स। तो उनको फॉलोअप में रखना जरूरी है, डेंजर साइंस का ध्यान रखना जरूरी है। काफी बार हम लोग पैल्पेट करके भी देख लेते हैं कि आपका उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो फर्म से हार्ड या स्टोनी हार्ड तो नहीं हो गई है, चेंज तो नहीं हो गई है। और नोड्यूल पहले जो मूव करता था, अगर आपका वो नोड्यूल मूव करना बंद कर गया है, इसका मतलब है या तो स्किन के साथ या पीछे के किसी स्ट्रक्चर के साथ वो एडहेरेंट हो गया है, और उसके कैंसर होने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, फॉलोअप बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉलोअप इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर के साथ जो भी वो टेस्ट लिखे उनको नेग्लेक्ट नहीं करें, और जो सर ने बताए हैं कि जो टेस्ट है आप इजिली उसे कर सकते हैं सर। लेकिन अगर यही चीज सर, अगर वो कैंसेरियस, अगर FNAC में कैंसर आ जाए तो क्या सर ट्रीटमेंट मोडेलिटीज जो है, ट्रीटमेंट ऑप्शंस जो है वो बदल जाती हैं? मैं डॉक्टर वेग से जानना चाहूंगा। डेफिनेटली अगर हमारे पास पहले से ही एक डायग्नोसिस बन गया है कि ये जो गांठ है ये साधारण नहीं है, कैंसरस है, तो हमें बहुत एग्रेसिवली उसको ट्रीट करना होता है। बट उससे पहले मैं ये बताऊं कि थायराइड की अधिकतर कैंसर बहुत अच्छे से ट्रीटेबल हैं, क्योरेबल हैं, और आप ये कह सकते हैं कि ये सबसे ज़्यादा रिवार्डिंग जो है ना कैंसर है ट्रीटमेंट के बाद। तो इसमें लाइफ को बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं रहता ज़्यादातर केसेस में, यदि वो टाइम पे प्रेजेंट करते हैं तो। बारिंग एक या दो किस्म की ऐसी थायराइड के कैंसर होते हैं जो बहुत एग्रेसिव होते हैं और जिनमें शायद बहुत कुछ आउटकम की गुंजाइश नहीं होती, बट 99% तक मैं ये कहूँगा कि हम उनको बहुत अच्छे से ट्रीट कर सकते हैं, यहाँ तक कि क्योर कर सकते हैं। तो उसमें जो वंस वी हैव डायग्नोज कैंसर, तो पहले तो हम कुछ टेस्ट करा के उसका एक्सटेंट देखते हैं, गले में कहाँ कहाँ फैला हुआ है, वो किस किस स्ट्रक्चर को इन्वॉल्व कर रहा है, क्या वो ऑपरेशन की सीमा में आते हैं कि नहीं आता। और उसके लिए ज़्यादातर CT स्कैन गले का कराया जाता है, अल्ट्रासाउंड कराया जाता है। यहाँ मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अनलाइक कैंसर के साथ जैसे पेट स्कैन एक बहुत कॉमन वो जुड़ गया है, लेकिन थायराइड कैंसर में ऐसा नहीं है, पेट स्कैन का वर्चुअली कोई रोल नहीं है। क्योंकि अक्सर हमारे से पेशेंट आते हैं जो कैंसर के पेशेंट्स, वो कहते हैं डॉक्टर साहब आप पेट स्कैन नहीं कराएंगे, तो थायराइड कैंसर्स में पेट स्कैन का बहुत लिमिटेड या ना के बराबर रोल है। तो ये एक पब्लिक अवेयरनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है, क्योंकि बहुत पेशेंट्स को लगता है कि शायद मेरा पेट स्कैन नहीं हुआ तो ट्रीटमेंट कैसे होगा। और एक बार हम जब ये देख लेते हैं कि हाँ ये ऑपरेशन की सीमा में आता है ये कैंसर, यानी कि इतना ज़्यादा नहीं फैला हुआ, हम उसको ऑपरेशन करके निकाल सकते हैं, तो पहला स्टेप है ऑपरेशन करना, जिसमें पूरी थायराइड ग्लैंड, आसपास के लिम्फ नोड्स और जितनी भी सॉफ्ट टिश्यू है जिस जिसमें वो कैंसर फैला हुआ है, वो जितना मैक्सिमम टू मैक्सिमम निकाल सकते हैं निकाला जाता है, जिससे कि हमारा जो एडिशनल ट्रीटमेंट हमें देनी है कैंसर सेल्स को किल करने के लिए वो हमारी इजी हो जाती है। और उसमें जो एडजुवेंट ट्रीटमेंट या एडिशनल ट्रीटमेंट दिया जाता है उसको हम बोलते हैं रेडियो एक्टिव आयोडीन थेरेपी। यहाँ फिर मैं एक चीज और पॉइंट आउट करना चाहूँगा कि थायराइड कैंसर्स अनलाइक अदर कैंसर, जहाँ हम कैंसर और कीमोथेरेपी को ऑलमोस्ट सिनोनिमस मानते हैं, हर पेशेंट सोचता है मुझे कैंसर होगा तो क्या मुझे कीमोथेरेपी लगेगी, लगेगी है ना, और मेरे बाल झड़ जाएंगे या साइड इफेक्ट्स होंगे। तो थायराइड कैंसर्स के ज़्यादातर केसेस में, अगेन टू अ ट्यून ऑफ 95% to 99% केसेस में, कीमोथेरेपी की ज़रूरत नहीं पड़ती, खासकर अगर वो अर्ली स्टेज पर प्रेजेंट करते हैं। तो कीमोथेरेपी प्रैक्टिकली इफेक्टिव ही नहीं है थायराइड कैंसर्स में, तो उसका तो रोल ना के बराबर है। रेडिएशन थेरेपी जो बाकी कैंसर्स में देते हैं वैसी नहीं है, इसको एक बहुत खूबसूरत तरीके से दिया जाता है, जैसे रेडियो एक्टिव आयोडीन थेरेपी बोलते हैं, आयोडीन के साथ उसको लेबल करके देते हैं, जिससे कि उसके साइड इफेक्ट्स ना के बराबर होते हैं। वो एक टारगेटेड किस्म की थेरेपी होती है जो सीधा कैंसर सेल्स या थायराइड सेल्स पे जाके अटैक करती है, और उससे आजू बाजू के कोलेट्रल डैमेज या बाकी नॉर्मल टिश्यूज में
कोई डैमेज नहीं होता तो उसके साइड इफेक्ट्स भी नहीं होते और आउटकम भी बहुत बेहतर हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो थायराइड कैंसर यदि डायग्नोज हुआ है तो आप घबराएं नहीं, आप ये समझें कि आप ठीक हो सकते हैं। तुरंत से तुरंत नियर बाय आप अपने एंडोक्राइन सर्जन से या एंडोक्रिनोलॉजिस्ट से सलाह लें, वो एक बार आपको डायग्नोज करेंगे और फिर अप्रोप्रिएटली ट्रीट किया जाएगा। सर ये बहुत अच्छी आपने जानकारी दी, लेकिन सर मैं आपने जब इतनी सारी चीजें बताई हैं तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि सर व्हाट आर द रीसेंट सर्जिकल टेक्निक्स एंड फॉर द पेशेंट पॉइंट ऑफ व्यू व्हाट कॉम्प्लिकेशंस ही कैन हैव व्हाइल हैविंग द थायराइड सर्जरी। देखिए थायराइड सर्जरी एक समय में बहुत चैलेंजिंग सर्जरी मानी जाती थी और शायद यही कारण है कि एंडोक्राइन सर्जरी एक अपने आप में स्पेशलाइज्ड ब्रांच की तरह आ गई। पहले इस प्रॉब्लम को जनरल सर्जन्स डील किया करते थे, ईएनटी सर्जन्स डील किया करते थे, लेकिन चूंकि इसके साथ बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस एसोसिएटेड थी तो इसको एक स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग की फील्ड के दायरे में लाया गया और तभी ये एंडोक्राइन सर्जरी का जन्म हुआ, आप ये समझ सकते हैं। और उसके बाद जब हम लोगों ने इसमें बहुत रिसर्च की और इसकी टेक्निक्स को इम्प्रूव किया गया तो अब हम ये कह सकते हैं कि थायराइड कैंसर के साथ या थायराइड सर्जरीज के साथ जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो बहुत ही ना के बराबर हैं, वर्चुअली ख़त्म हो गई हैं, इस सेंस में कि अब हमने पेशेंट्स को उनके बारे में काउंसिल करना भी बंद कर दिया है। या जैसे ये होता है ना, आप कोई दवाई देते हैं तो ऐसा नहीं बताते क्रोसिन देते वक्त कि आपसे इसको खाने से एक एनाफाइलेक्टिक रिएक्शन हो सकता है, आप शॉक में जा सकते हैं। तो उसी तरह से अब थायराइड सर्जरी के साथ जो पहले जितना डर था कॉम्प्लिकेशंस का वो नहीं है। फिर भी जो कॉमन कॉम्प्लिकेशंस हैं जो आप कह सकते हो लेस देन 1% में हो सकती हैं, वो है आवाज़ में बदलाव आना और कैल्शियम की कमी हो जाना, क्योंकि इसके साथ कुछ और ग्लैंड्स भी होती हैं जो वीक हो जाती हैं तो जिसके कारण हमें कैल्शियम सप्लीमेंट करना पड़ता है, और आवाज़ में भारीपन। यही मोटे तौर पे दो कॉम्प्लिकेशंस हैं जो वर्चुअली बहुत ही कम पेशेंट्स में अब देखी जाती हैं। और इसके अलावा अगर हम टेक्निक्स की बात करें तो कन्वेंशनल थायराइड की जो ऑपरेशंस हैं जिसमें गले में एक स्किन क्रीज के साथ में हम एक कट लगा के ऑपरेट करते हैं, पहले समय में वो कट बहुत बड़ा लगाया जाता था जिसको कि अब हम काफ़ी छोटे साइज से ऑपरेट कर सकते हैं। और ये कन्वेंशनल टेक्निक अभी भी स्टैंडर्ड टेक्निक मानी जाती है, इसी के साइड इफेक्ट्स सबसे कम है, आउटकम बहुत अच्छा है। लेकिन इसके अलावा जो न्यूअर टेक्निक्स की अगर हम बात करें, मिनिमल इन्वेजिव या एंडोस्कोपिक या कॉस्मेटिक सर्जरी थायराइड में, क्योंकि गले में एक आगे निशान आता है, हालांकि वो एक दो महीने ऑपरेशन के बाद बिल्कुल नहीं दिखता, लेकिन कुछ पेशेंट्स खासकर यंग फीमेल्स जो एप्रीहेंसिव हैं उनके लिए कुछ टेक्निक्स डेवलप की गई हैं जिसमें हम ऑपरेशन में कट यहाँ ना लगा के गले के अलावा ऐसे हिस्सों से कट लगाते हैं जो कपड़ों से ढके जाते हैं, जैसे एक्जिला में, ब्रेस्ट में या कान के पीछे, और फिर दूरबीन के द्वारा थायराइड ग्लैंड अप्रोच की जाती है गले में और उसको निकाला जाता है और उन्हीं कट से बाहर निकाल लेते हैं थायराइड ग्लैंड को, जिससे कि गले में निशान नहीं आता। लेकिन इसके साथ मैं एक बात जरूर बताना चाहूँगा कि जैसे आप कॉमनली समझ सकते हो कि यहाँ से थायराइड यहाँ कट लगा के निकालना है तो बहुत कम टिश्यू डैमेज होता है, जब हम दूरबीन से करते हैं तो यहाँ या यहाँ या मुंह के अंदर जब कट लगाते हैं तो हमें बहुत सारा हिस्सा ऑपरेट करना पड़ता है या बहुत सारा स्ट्रक्चर्स काटने पड़ते हैं, तो हमें उसमें थोड़ा कॉस्मेटिक एडवांटेज तो मिलता है लेकिन टिश्यू डैमेज ज़्यादा होता है, समय ज़्यादा लगता है, कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, आउटकम कैंसर के केसेस में खासकर जब हम कोई सस्पिशियस गांठ ऑपरेट कर रहे हैं या प्रूव कैंसर ऑपरेट कर रहे हैं उन चीज़ों के लिए ये नहीं है। तो हर पेशेंट को अगेन पब्लिक अवेयरनेस इस पॉइंट पर बहुत ज़रूरी है कि हर आदमी सोचता है कि हर ऑपरेशन दूरबीन से होना चाहिए या दूरबीन ही हर चीज का आंसर है, तो दूरबीन के ऑपरेशन ज्यादातर पेट के ऑपरेशंस के लिए बनाए गए हैं और हमें उनको हर जगह पे लेफ्ट राइट नहीं यूज करना और ना ही पेशेंट को भी इस चीज को डिमांड करना है कि हर चीज लेजर या लैप्रोस्कोपिक से नहीं ऑपरेट होती, उससे उसकी जो है आउटकम, इम्पॉर्टेंट आउटकम जो है, चाहे वो कैंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से या क्योर पॉइंट ऑफ व्यू से कहें,
उसमें फर्क आ सकता है। तो वो अपने डॉक्टर को डिसाइड करने दें कि कौन सी बीमारी का इलाज किस टेक्निक से बेस्ट रहेगा। ये एक बहुत इम्पोर्टेंट आई थिंक मैसेज है जो हमें पब्लिक को बताना है कि थायराइड, खासकर थायराइड के संबंध में ये मिनिमल इन्वेजिव, हालांकि हम लोग करते हैं सभी टेक्निक्स, लेकिन उसको बहुत ही चूज करके करना चाहिए। लेफ्ट राइट की एक टेक्निक हमारे पास है, तो ये नहीं है कि भाई हमें उसको हर एक में अप्लाई कर। तो यस, थैंक ये दिस इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट मैसेज आई वुड लाइक टू गिव टू पब्लिक। यू सर, आपने बहुत अच्छी हमें ये इन्फॉर्मेशन दी। हम लास्ट में सर डॉक्टर साकेत से भी पूछना चाहेंगे सर कि आज आपने हमें थायराइड ग्लैंड और उससे संबंधित कई चीजों के बारे में बताया। आपसे सर व्हाट वुड बी द सर टेक होम मैसेज टू आवर व्यूअर्स फॉर दिस प्रॉब्लम? द टेक होम मैसेज वुड बी दैट आपके थायराइड ग्लैंड के जितने डिसऑर्डर्स हैं दे आर इजीली ट्रीटेबल, और द अर्लियर यू कम टू विजिट योर डॉक्टर द बेटर वुड बी द आउटकम। जितना आप उसको लेट करेंगे वो आपके लिए और आपके डॉक्टर के लिए दोनों के लिए परेशानी का इश्यू बनेगा। जल्दी ट्रीटमेंट करवाने से कॉस्मेटिक बेनिफिट्स और मेडिकल बेनिफिट्स तो हैं ही हैं, और दोनों डिसऑर्डर्स आपका अगर हार्मोन कम बन रहा है या हार्मोन ज्यादा बन रहा है उनके लिए बहुत ही सेफ और इफेक्टिव थेरेपीज हमारे पास अवेलेबल हैं। तो इंडेक्स ऑफ सस्पिशन, मतलब आपको सस्पिशन थोड़ा ज्यादा रखना है अपना कि आपको थायराइड भी हो सकता है, क्योंकि काफी बार जिनका हार्मोन कम बन रहा होता है वो डिप्रेशन की दवाई खा रहे होते हैं, उनका टेस्ट कराया जाता है तो मालूम चलता है कि उनको थायराइड है। काफी बार जिनका हार्मोन ज्यादा बन रहा है वो एंजाइटी के लिए या हार्ट डिजीज की दवाई खा रहे होते हैं, जबकि उनका कॉज थायराइड बिल्कुल और हार्मोन ज्यादा बनना होता है। तो जब तक आप अपनी बीमारी का कॉज नहीं पता करेंगे तब तक इलाज संभव नहीं है। तो आपका अगर कॉज मालूम चल जाता है तो ट्रीटमेंट अवेलेबल है जो इफेक्टिव है, और ज्यादा महंगी ट्रीटमेंट भी नहीं है। मेडिकल सर्जिकल ट्रीटमेंट में डिसीजन हम लोग, मैं और डॉक्टर विवेक मिलके लेते हैं कि हम लोग को किसको ऑपरेट करना है, किसका रिस्क बेनिफिट रेशियो बेनिफिट की तरफ ज्यादा है वो हम टेक्निक अडॉप्ट करते हैं, और मेडिकल ऑप्शंस और सर्जिकल ऑप्शंस दोनों अवेलेबल हैं। लेकिन कुछ कुछ पेशेंट्स के लिए जैसे थायराइड कैंसर डायग्नोज हो गया उनके पास देर इज नो मेडिकल ऑप्शन, देर इज ओनली अ सर्जिकल ऑप्शन। बाकी जिनमें कैंसर नहीं है उनमें मेडिकल ऑप्शन आर अवेलेबल दैट द पेशेंट कैन अवेल, बट डेंजरस साइंस का ध्यान रखते हुए, साइंस सिम्टम्स जो आपके मैंने आपको हाइपो और हाइपर कम हार्मोन और ज्यादा हार्मोन बनने के सिम्टम्स का ध्यान रखने के लिए वो करवा के करते रहेंगे तो अच्छा रहेगा। और रूटीनली आई वुड सजेस्ट कि पेशेंट शुड गेट देयर थायराइड प्रोफाइल ऑल्सो डन। अगर फैमिली हिस्ट्री है तो आप एक साल में एक बार कराइए अपना थायराइड हार्मोन का टेस्ट। अगर उसमें एबनॉर्मलिटी आती है तो आप अपने डॉक्टर से मिलिए, एंडोक्रिनोलॉजिस्ट से मिलिए, वो आपको बताएंगे कि लाइफ लॉन्ग थायराइड है कि नहीं है, आपको दवाई की जरूरत है कि नहीं है। अगर आपका हार्मोन लेवल ठीक आते हैं तो आप 3 से 5 साल में भी एक बार टेस्ट करा सकते हैं अगर आपको कोई और रिस्क फैक्टर नहीं है। तो ध्यान रखना जरूरी है आपको, फैमिली में अगर थायराइड डिसऑर्डर है तो आपको और ध्यान रखना जरूरी है, और घबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि जितनी भी बीमारियां हैं थायराइड की उनका मेडिकल या सर्जिकल या कंबाइंड ट्रीटमेंट जो है वो पॉसिबल है। थैंक यू सर, आज आपने हमें इतनी सारी इन्फॉर्मेशन हमें थायराइड ग्लैंड पे दी, उसके ट्रीटमेंट पे दी, उसके सिम्टम्स पे दी, जिनका आई एम श्योर कि सर पब्लिक में इन चीज की अवेयरनेस नहीं है। वो अपनी अगर कोई सांस फूलता है तो हम अपने कार्डियोलॉजिस्ट को दिखाते हैं, अगर हमें अपने आप को लो फील करते हैं तो हम सोचते हैं कि हमें डिप्रेशन हो गया है या कोई और स्ट्रेस हो गया है। तो इन चीजों को हमें बहुत ध्यान रखना है, और ये छोटे छोटे सिम्टम्स आपके जीवन में और आपके आपके ट्रीटमेंट में बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं। थैंक यू सर फॉर बीइंग विद अस, एंड आई रिक्वेस्ट कि सर हमारे साथ ऐसे ही हमें और चीजों पर भी हमें जानकारी हमारे व्यूअर्स को देते रहिएगा। एंड थैंक्स फॉर बीइंग विद अस, एंड विश यू वेरी हैप्पी डे सर। थैंक यू गगन। एक चीज और, जाते जाते डॉक्टर साकेत एंड डॉक्टर विवेक अग्रवाल, दे आर सीनियर कंसल्टेंट विद अस एंड दे आर एवरी डे अवेलेबल मॉर्निंग 9 till 11 at Shri Balaji Action Medical Institute. If you have any other queries, you can send me in my inbox or you can contact them in the OPD at Shri Balaji Action Medical Institute. Thank you, sir, for being with us and giving us such a wonderful awareness.
and answers to our queries. Thank you, Gagan. Thank you, Dr. Saket. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you. Have a great day. Goodbye.